अरे यार, गाड़ी की चाबी तो शायद अंदर ही रह गई है। मेरी बेटी। अरे आंटी जी, क्या कर रही है? फोन क्यों छीन रही है आप? दिखा ना, तेरा दिमाग खराब हो गया क्या? फोन इधर दे। दोनों माँ बेटे क्या कर रहे हैं? क्यों फोन छीन रहा है मेरा? साहब, आप जानते हो क्या इसको? ये वाइफ है मेरी। क्या हुआ? क्या प्रॉब्लम है इससे आप दोनों को? बीवी? साहब, ये मेरी बेटी है। ये इसने शहर में आकर शादी भी कर ली और हम लोगों को बताया भी नहीं। साहब, कसम से हमारी बहन है ये। अभी तो हमने पहचाना। क्या बोल रहे हैं शादीशुदा? क्या बकवास कर रहे हैं आप दोनों? मतलब फोन छीन के भाग नहीं पाए तो कुछ भी बकवास करेंगे आप दोनों? तानिया, लोग बाहर क्या कर रहे हैं? और सिक्योरिटी गार्ड का है हमारा? सॉरी सर, मैं अभी सिक्योरिटी बुलवा के इन लोगों को बाहर निकलवाती हूँ। आंटी जी, आप एक बार ध्यान से देख लीजिए। इसका कोई परिवार है ही नहीं, अनाथ है ये। ध्यान से देखिए, एक बारी देखिए आप। झूठ क्यों बोलेंगे? सच्ची में कसम खा के कह रहे हैं, बहन है हमारी। अरे ढूंढते ढूंढते पागल हो गए थे यहाँ पर, उसी का